हाँ दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सुपर मेटेओर 650 के बारे में। नहीं, इसके बारे में बात नहीं करने वाले। एक्चुअली इसका जो नाम है अब फाइनल हो चुका है, क्योंकि एक लीक इमेज आई है जिसमें वेबसाइट रिलेटेड है और इसमें ये दिखाया गया है कि थंडरबर्ड 650। तो दैट्स वाई इसका नाम थंडरबर्ड 650 होने के अब 99.99% चांसेस हो गए। मतलब ऑलमोस्ट इसका नाम अब थंडरबर्ड 650 है। तो सुपर मेटेओर की जो थ्योरी कही जा रही थी, शायद अब कंपनी ने उसको डिच कर दिया है और इसका जो नया नाम है वो थंडरबर्ड 650 रहेगा। तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जब से मतलब थंडरबर्ड 350 से इसका नाम हटा था तो उसके बाद से काफ़ी टाइम से डिमांड थी कि हाँ भाई थंडरबर्ड नाम की एक बाइक निकाली जाए। मतलब लोग चाहते थे कि हाँ यार मेटेओर ना हो, उसका नाम थंडरबर्ड हो। तो अब अच्छा है कि कंपनी ने जो थंडरबर्ड नाम है वो बेसिकली 650 सीसी के इंजन के लिए रख लिया है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम सामने आएगी कि इंडिया में तो चलो अच्छा है कि ये थंडरबर्ड 650 के नाम से इसको लॉन्च कर सकते हैं, लेकिन विदेशों में मतलब कई कंट्रीज़ में ये थंडरबर्ड का जो नाम है वो इनके पास रजिस्टर्ड नहीं है। तो उस वजह से इनको प्रॉब्लम आएगी, शायद वहाँ पे और कंट्रियों में इस बाइक का नाम सुपर मेटेओर रखा जाए, वो ऐसा कुछ हो सकता है। अब इसकी कुछ लीक इमेजेस भी आई हैं और लीक इमेजेस में देखिए ये फुल्ली फर्निश्ड, मतलब सब कुछ यार कंप्लीट हो चुका है इसमें। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ फाइनल टच की बात करूं, जो पेंट स्कीम में या फिर आपका ग्राफिक्स वगैरह या फिर मैं लोगों की बात करूं, उस सब को छोड़ के अगर मैं बात करूं तो कंप्लीट लग रही है ये बाइक। और जिस हिसाब से ये कंप्लीट लग रही है तो उस हिसाब से मैं कह सकता हूँ कि ईयर एंड में इसके लॉन्च होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अब आप इतनी मेरी वीडियोस देख चुके हैं, आपको खुद ही पता लग चुका होगा कि यार ये कम्प्लीटली कंप्लीट हो चुकी है। तो यहाँ पे अब ऐसी कोई कमी नहीं है बाइक के अंदर कि इसकी जो लॉन्च डेट है उसको ज़्यादा डिले किया जा सके। काफ़ी चीज़ें इसमें नहीं दी जा रही हैं। ये मेरे को ऐसा लग रहा है कि सेपरेटली एसेसरीज़ में रहेंगी, जैसे आपकी विंड स्क्रीन होगी, लेग गार्ड हो गया, रेयर बैक रेस्ट हो गया और इसके अलावा सैडल बैग वगैरह हो गया। ये जो सारी चीज़ें हैं रॉयल एनफील्ड वैसे अलग रखता है, हमेशा ही अलग रखता है, तो इस बार भी इन सबको अलग रखा जा रहा है। यानी जब आप बाइक लेंगे तो आपको ये चीज़ें नहीं मिलेंगी, लेकिन आपको अगर चाहिए कि मैं ये सारी चीज़ें ओरिजिनल लगा लूँ तो एसेसरीज के ऑप्शन रहेगा आपके पास। और कई चीज़ें ऐसी हैं जो कंपनी फर्स्ट टाइम दे रही है, मतलब जैसे अपसाइड डाउन फॉक्स हो गया, न्यू डिस्क ब्रेक्स हो गया, तो ऐसी चीज़ें फर्स्ट टाइम आपको देखने को मिलेंगी। और इसमें इंजन तो वही है आपका इंटरसेप्टर 650 वाला, जो आपका पैरेलल ट्विन इंजन है। 7.6 PS की पावर देता है, 52 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है और 6 स्पीड गियर बॉक्स इसमें लगाया गया और स्लिप एंड असिस्ट क्लच भी मिलने वाला है। तो यहाँ पे यार कंप्लीट, अगर मैं इस इंजन की बात करूँ तो ये इंजन मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन काफ़ी लोगों की ये कंप्लेंट है यार कोई नया इंजन लॉन्च करते। तो यार देखिए, मेरे हिसाब से नया इंजन लॉन्च करने की ज़रूरत क्या है जब आपके पास एक पावरफुल और कॉस्ट इफेक्टिव भी है ये इंजन। अगर आपके पास एक ऐसा इंजन पड़ा है जो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है, पावरफुल है, काफ़ी ज़्यादा लोग उसको पसंद करते हैं, तो एक नया इंजन लॉन्च करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ एक बाइक लॉन्च करने की ज़रूरत है, यानी कंप्लीटली स्ट्रक्चर चेंज करने की ज़रूरत है। इंजन नया लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब वेट रहेगा ईयर एंड का, या फिर उससे पहले ही क्या पता आपकी थंडरबर्ड 650 आपको देखने को मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं, समाप्त करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।